अगर खाना खाते हुए हमें छींक आ जाए तो वो खाना हमारी नाक से बाहर निकल सकता है। ऐसा इसलिए होता है कि हमारे नाक, मुंह और गले के रास्ते एक दूसरे से जुड़े होते हैं। आमतौर पर जब हम खाना खाते हैं तो हमारा नरम तालुआ इस रास्ते को बंद कर देता है। इससे खाना इस नाली में जाने की बजाय ग़ज़ाई नाली में चला जाता है। जब हमें छींक आती है तो हमारे नाक और मुंह से हवा खारिज होती है, और अगर ये इस वक्त हो जब हम खाना निगल रहे होते हैं तो हवा के दबाव की वजह से खाना नाक से बाहर निकल सकता है। खाना खाते हुए छींक आना एक ऐसी सूरत हाल है जिससे बहुत से लोग वाकिफ होंगे, और कभी ना कभी आप भी इसका सामना कर चुके होंगे।